मैं हूँ थार और मेरे सामने ये मॉन्स्टर भी है बेकार। मस्त जोक मारा, ये हंस रहा हल्का। हंस क्यों रहे हो बे? चलो देखते किसमें कितना है दम। हाँ हाँ चलो आज देख ही लेते हैं। मेरा कंपनी है इंडिया का, इसलिए इंडिया वाले लाइक और सब्सक्राइब करो, नहीं तो आज थार का बेइज्जती हो जाएगा। वो तो तेरी बेइज्जती आज होके रहेगा। वैसे मेरा कंपनी अमेरिका का है। अच्छा बेटे, मेरा इंजन 2184 सीसी का होता है जो कि 130 bhp का पावर देता है। और तेरा? बोला था ना बेटे, बाप से पंगा नहीं, मेरा इंजन 1500 HP का होता है। अच्छा बेटे, मैं 4x4 का किंग महिंद्रा थार हूँ और मेरा प्राइस 12 से 18 लाख। और तुम कितने में आते हो? तो उसमें क्या हुआ बेटे, मैं भी 4x4 में आता हूँ और मेरा प्राइस है 1 करोड़। अच्छा, मैं डीजल और पेट्रोल दोनों से चलता हूँ। और तुम? मैं तो सिर्फ गैस से चलता हूँ। तो दोस्तों, आपको दोनों में से एक चीज फ्री में मिले तो आप क्या लोगे? सब्सक्राइब करके कमेंट में हमें जरूर बताएं।